अज दे प्रोग्राम दे विच शमूलियत कर रहे बहुत सत्कारयोग भैनों भरावो बजुर्गो बच्चो वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। तुहाडे दे नाल तुहाडे नाल जानकारी सांझी करन दे लई तुहाडे रूबरू होया है कि अज दा साडा इकट्ठे होण दा मुद्दा की है। अज वैसे तो देश की आजादी तो लैके अज तक हमेशा ही सिख कौम नूं दिल्ली दीआं हकूमतां वल्लों दबाउण की कोशिश की जा रही है जांदी रही है। कदी भी विप्रवाद ने सिखां दी परिभाषा सिखां दी विलखणता नूं कबूल नहीं किया। उदों तो जदों गुरु नानक देव पातशाह का आगमन होया गुरु नानक देव पातशाह ने जनेऊ पाउण तो ना करती ते विप्रवाद दी सिख धर्म नाल लड़ाई शुरू होई जिहड़ी अज तक चली आउंदी आ। पर साडा धर्म जो सानू सिखाउंदा है सभे सांझीवाल सदायन उहदे मुताबक गुरु साहिबान दा जिहड़ा रोल रिहा आ मनुखता दी सेवा दा, छेवें पातशाह 52 पहाड़ी राजां नूं ग्वालियर दे किले चों छड़ा के लिआउंदे आ। दूजे पासे उन्हां दे ही पोतरे आनंदपुर साहब दसम पातशाह नूं औरंगजेब दे नाल रल के घेरा पाउंदे आ। उस तों बाद जे मिसलां दा ते महाराजा रणजीत सिंह दा राज आया हर मनुखता दा हर बंदा सुखी सी। साडा अपना खालसे दा राज सी ते सानूं गुलाम कराउण दे विच बड़ा वड्डा योगदान विप्रवाद दा सी जिन्हां लई असीं लड़ाई लड़दे रहे जिन्हां दीआं धीआं भैणां छड़ा के लिआउंदे रहे आ। ਉਹ 1849 ਚ ਜਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦਾ ਰਾਜ ਜਾਂਦਾ ਆ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੂੰ ਗੁਲਾਮ ਕਰਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਹੱਥ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਸੀ ਵਿਪਰਵਾਦ ਦਾ ਸੀ। 46,000 ਫੌਜਾਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀਆਂ ਨੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਦੇ ਕੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਗੁਲਾਮ ਬਣਾਇਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 100 ਸਾਲ ਅਸੀਂ ਗੁਲਾਮ ਰਹੇ ਹਾਂ। 1925 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਹੋਣ 'ਚ ਆਇਆ। ਸਾਡਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ 5 ਲੱਖ ਦਾ ਇਕੱਠ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦਾ ਔਰ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਕਾਂਗਰਸ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੋਢੀ ਸਨ ਮਹਾਤਮਾ ਗਾਂਧੀ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਨਹਿਰੂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਸਿਰਫ 50,000 ਦਾ ਇਕੱਠ ਤੇ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰਾਂ ਨੂੰ ਫੂਕ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਕਿ ਅੱਜ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਅੱਧੀ ਲੜਾਈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਜਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਵੇਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਏਡਾ ਵੱਡਾ ਇਕੱਠ ਆ ਸਾਡੇ ਪੱਲੇ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਭੁੱਲ ਗਏ ਕਿ ਸਾਡਾ ਆਪਣਾ ਰਾਜ ਸੀ ਸਾਡਾ ਆਪਣਾ ਦੇਸ਼ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਈਏ। ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਭਾਰਤ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਉਣ ਤੁਰ ਪਏ ਔਰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਇਆ। 80% ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀਆਂ 2% ਵਾਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ 80% ਤੇ 80% ਵਾਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ 2% ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਛਲਾਵੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਲੀਡਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਗਏ ਧੋਖੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਾਅਦੇ ਸੀ ਵੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਜ਼ਾਦ ਖਿੱਤਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਊਗਾ ਜਿੱਥੇ ਆਨੰਦ ਮਾਣ ਸਕਣ। ਆਜ਼ਾਦ ਖਿੱਤਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮਿਲਿਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਦੇਸ਼ ਆਜ਼ਾਦ ਹੁੰਦਾ ਆ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ 80% ਸਿੱਖਾਂ ਦੀਆਂ 15 ਅਗਸਤ 1947 ਨੂੰ ਅੱਜ ਦਾ ਦੇਸ਼ ਆਜ਼ਾਦ ਹੁੰਦਾ ਆ। ਠੀਕ 1.5-2 ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ 10 ਅਕਤੂਬਰ 1947 ਨੂੰ ਇੱਕ ਸਰਕੂਲਰ ਜਾਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਗਵਰਨਰ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਡੀਸੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚੋਂ ਆਏ ਤੇ ਇੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹ ਜਰਾਇਮ ਪੇਸ਼ਾ ਕਰਾਉਣ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੁੱਟ ਮਾਰ ਕੇ ਦਬਾ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਜਾਵੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਗੋਲੀਆਂ ਤੱਕ ਵੀ ਮਾਰਨੀਆਂ ਪੈਣ ਤੇ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਰਿਕਾਰਡ ਤੇ ਆ ਜੋ ਕੁਛ ਮੈਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਔਨ ਰਿਕਾਰਡ ਆ। ਬਕਾਇਦਾ ਸਰਕੂਲਰ ਇਸ਼ੂ ਹੋਇਆ ਸੀ ਨੀਅਤ ਉਸ ਵੇਲੇ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਦਲ ਗਈ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਦੇਸ਼ ਆਜ਼ਾਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਬਦਨੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵੱਢਿਆ ਗਿਆ ਵੀ ਇਹ ਖਾਲਸੇ ਨੂੰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਦੀ ਆਪਣੇ ਰਾਜ ਦੀ ਯਾਦ ਨਾ ਆਵੇ। ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਉੱਧਰ ਤੇ ਲਾਹੌਰ ਵੀ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਮਿੱਥ ਕੇ ਇਹ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਬਾਰਡਰ ਰਾਜਸਥਾਨ ਨਾਲ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਬਾਰਡਰ ਗੁਜਰਾਤ ਨਾਲ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਪਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੋ ਕੌਮਾਂ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਇਆ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਲਈ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਜਾਂ ਬੰਗਾਲੀਆਂ ਨੇ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਧ ਵਿੱਚੋਂ ਵੱਢ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਗਾਤਾਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਵਧੀਕੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਸਰਕੂਲਰ ਜਾਰੀ ਹੋਇਆ
1955 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਹਿੰਦੂ ਐਲਾਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਬਾਹਰ ਭੇਜਣਾ ਆ, ਉਹਦਾ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰਾਉਣਾ ਤੇ ਉੱਥੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਿਤੇ ਵੀ ਸਿੱਖ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। ਹਿੰਦੂ ਮੈਰਿਜ ਐਕਟ, ਹਿੰਦੂ ਸਕਸੈਸ਼ਨ ਐਕਟ, ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਹੋਂਦ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਲਈ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਪਾਣੀ ਖੋਏ ਜਾਂਦੇ ਆ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਤੋਂ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਕਾਨੂੰਨ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਦਰਿਆ ਜਿਹੜੇ ਵਗਦੇ ਆ ਉਹਦਾ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਹੱਕ ਆ, ਉਹ ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਸਰਪਲਸ ਪਾਣੀ ਆ ਅਤੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦੇਵੇ, ਹੜ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮਾਰ ਉਹ ਝੱਲੇ, ਸਾਰੇ ਨੁਕਸਾਨ ਉਹ ਉਠਾਵੇ। ਪਰ ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਦਰਬਾਰਾ ਸਿੰਘ ਦੇ ਅੰਗੂਠ ਦੇ ਕੇ ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਕਰਵਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ 8% ਟੋਟਲ 15 AMAF ਪਾਣੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ, ਜਿਹਦੇ 'ਚੋਂ 8 AMAF ਰਾਜਸਥਾਨ ਨੂੰ, 3.5 AMAF ਹਰਿਆਣੇ ਨੂੰ ਅਤੇ 0.20 AMAF ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਕੋਲ ਰਹਿ ਗਿਆ ਸਾਰਾ 3.5 AMAF। ਜਦੋਂ ਕਿ ਸਾਰੇ ਸੂਬੇ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਫਾਲਤੂ ਚੀਜ਼ ਆਪਣੀ ਵੇਚਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਪੱਥਰ ਮੁੱਲ ਲਿਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਲੱਕੜ ਮੁੱਲ ਲਿਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਕੋਲਾ ਮੁੱਲ ਲਿਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ 1947 ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੁੱਲ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, 1946 ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਰਾਜਸਥਾਨ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਉਹਦੀ ਰਾਇਲਟੀ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਸੀ। ਅੱਜ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੇ ਹਿਮਾਚਲ ਕੋਲੋਂ ਪਾਣੀ ਲਿਆ ਆ, ਮੁੱਲ ਲਿਆ ਆ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ, ਪਰ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਸੂਬਾ ਆ, ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕੰਗਾਲ ਕਰਕੇ ਰੱਖਣਾ, ਇਸ ਸੂਬੇ ਨੂੰ ਤਬਾਹ ਕਰਨਾ ਆ, ਇਸ ਹੱਦ ਤੱਕ ਕਿ ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਸਿੱਖ ਕੁਛ ਸੋਚ ਨਾ ਸਕਣ, ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੱਪ ਕੇ ਰੱਖੋ। ਜਿਵੇਂ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੀ ਭਰਮਾਰ ਆ, ਬਾਰਡਰ ਬੰਦ ਆ, ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਖੁਸ਼ਹਾਲ ਸੂਬਾ ਪੰਜਾਬ ਸੀ ਦੇਸ਼ ਦਾ। ਅੱਜ ਇੱਧਰਲੇ ਜਿੰਨੇ ਦੇਸ਼ ਨਾਲ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਅਰਬ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਜਿੰਨੇ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਸਾਡੀਆਂ ਬੀਜੀਆਂ ਜਾਣ ਵਾਲੀਆਂ ਫਸਲਾਂ ਦੀ ਉਹ ਮੰਗ ਆ 10 ਗੁਣਾ ਤੱਕ ਵੱਧ ਵਿਕਦੇ ਆ, ਪਰ ਇਹ ਆ ਕਿ ਉਹ ਬਾਰਡਰ ਬੰਦ ਰੱਖੇ ਗਏ ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਉੱਠਣ ਦੇਣਾ। ਤੁਹਾਡੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਖੋਲੀ ਗਈ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘ ਅੰਦਰ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸੰਚਾਰ ਹੀ ਕਰਾਉਂਦੇ ਜੇ ਭਾਈ ਅੰਮ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਲੜਾਈ ਲੜਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਡਿਬਰੂਗੜ੍ਹ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਡੱਕ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਵਰਗੇ ਬਲਾਤਕਾਰੀ ਜਿਹਨੂੰ ਅਦਾਲਤਾਂ ਨੇ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹ 2020 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ 2023 ਤੱਕ 6 ਵਾਰੀ ਪਰੋਲ 'ਤੇ ਆ ਚੁੱਕਾ ਆ। 40 ਦਿਨ ਲਈ 2020 'ਚ ਪਰੋਲ 'ਤੇ ਆਇਆ, 2021 'ਚ 2 ਵਾਰੀ ਪਰੋਲ 'ਤੇ ਆਇਆ, 2022 'ਚ ਵੀ ਪਰੋਲ 'ਤੇ ਆਇਆ, 2023 ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਸੰਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਜੁਲਾਈ 'ਚ ਵੀ ਪਰੋਲ 'ਤੇ ਆਇਆ, ਔਰ ਹੁਣ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ, ਇਹਨੂੰ ਫਿਰ ਪਰੋਲ 'ਤੇ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਂਦਾ। ਸਾਨੂੰ ਜਲੀਲ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਕੋਈ ਕਾਨੂੰਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਜਦੋਂ 1984 ਵਾਪਰਦੀ ਆ, ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ 1975 'ਚ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਲੱਗਦੀ ਆ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਲੀਡਰਸ ਜਿਹੜੇ ਜਿੰਨੇ ਨੇ ਉਹ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਡੱਕੇ ਸਨ, ਔਰ ਕੇਵਲ ਅਤੇ ਕੇਵਲ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮੁੱਠ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਜਥੇਦਾਰ ਮੋਹਨ ਸਿੰਘ ਤੋੜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ, 19 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰਾ ਦੇਸ਼ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਇਆ। ਇੰਦਰਾ ਗਾਂਧੀ ਨੇ ਉਦੋਂ ਹੀ ਇਹ ਧਾਰ ਲਈ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਬਕ ਸਿਖਾਉਣਾ, ਉਸ ਸਬਕ 'ਚ ਨਿਰੰਕਾਰੀ ਵੀ ਆਏ ਅਤੇ 1984 ਦਾ ਵੀ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਵਾਪਰਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਜਿੱਤਦੇ ਹਾਂ, ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇੰਨਾ ਕੁ ਹੰਕਾਰੀ ਆ, ਔਰ ਜਿੰਨੇ ਕਿ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਸੰਵਿਧਾਨ 'ਚ ਤਰਮੀਮਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਕੁਸਕਦਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ 'ਚ ਉਹਦੀਆਂ ਗੋਡੀਆਂ ਲਵਾਈਆਂ। ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਹੀ ਉਹਨੇ ਧਾਰ ਲਿਆ ਉਹਨੇ ਵੀ ਕਿ ਮੈਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਬਕ ਸਿਖਾਉਣਾ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਅਟੈਕ ਹੋ ਰਹੇ ਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਮਰਜ਼ੀ ਫੜ ਕੇ ਅੰਦਰ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਬਾਰਡਰ ਦਾ 50 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੱਕ ਦਾ ਏਰੀਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਅਧੀਨ ਆ, ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਵਿੱਚ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ, ਮਤਲਬ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੀ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਭਰਮਾਰ। ਔਰ ਮੁੱਕਦੀ ਗੱਲ ਇਹ ਆ, ਉਹ ਕੇਵਲ ਅਤੇ ਕੇਵਲ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਹੋਰ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਕਿਉਂ ਕਿ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੂਜੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਪਾਰਟੀਆਂ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਾਂਗਰਸ ਆ ਚਾਹੇ BJP ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਹਿੱਤ ਵੇਖਣਾ, ਔਰ ਸੂਬੇ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਬੜੀ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਸਤੋ ਨਬੂਦ ਕਰਤਾ, ਖੇਰੂੰ ਖੇਰੂੰ ਕਰਤਾ ਇੱਕ ਯੋਜਨਾਬੱਧ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ। ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਸਮੱਸਿਆ ਪੇਸ਼ ਆਉਂਦੀ ਆ ਅਤੇ ਅਸੀਂ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਲੀਡਰ ਨਹੀਂ ਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਉਹਦੀ ਕਰ ਸਕੇ।
ਸੋ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਕਿ ਅਜਿਹੀ ਖੇਤਰੀ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹਨੂੰ ਹਕੂਮਤ ਦਾ ਡਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉਹ ਕੇਵਲ ਤੇ ਕੇਵਲ ਅੱਜ ਦੀ ਤਰੀਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜਿਹਦੇ ਲੀਡਰ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਧਿਆਨ ਇੱਧਰ ਦੇ ਲਈਏ ਆ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਗੜਬੜ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵਿੱਚ ਨਾ ਹਿਲਦੁਲ ਕਰੋ ਫਿਰ ਧਿਆਨ ਸਾਰਿਆਂ ਉੱਧਰ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਬੁਲਾਰਾ ਠੀਕ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਗੱਲ ਮੈਂ ਛੇਤੀ ਮੁਕਾ ਦੇਣੀ ਆ ਕਿ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਤੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆ ਇੱਕ ਅਜਿਹੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਜਿਹਨੂੰ ਹਕੂਮਤ ਦਾ ਕੋਈ ਡਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹਦੀਆਂ ਜਿਹਦੀਆਂ ਵੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਚਾਹੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦੀ ਸੀ ਪੰਜ ਸਾਲ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਰਾਜ ਰਿਹਾ ਪਰ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ ਉਹ ਜੇ ਬਾਦਲਾਂ ਦਾ ਰਾਜ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਚੱਲਦੇ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਮਜ਼ੋਰੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਠੱਗੀਆਂ ਲਾ ਲਓ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀਕ ਪੁਆਇੰਟ ਉਹ ਕੇਂਦਰ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਕੋਲ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਤੇ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਇਹ ਡਰਾਵਾ ਦੇ ਕੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੰਦਰ ਤੁਣ ਦਿਆਂਗੇ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਾਉਂਦੇ ਸੀ ਇਹੋ ਕੁਛ ਅੱਜ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਨਾਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਉਹ ਕੁਰਸੀ ਦਾ ਲਾਲਚ ਤੇ ਦੂਜੇ ਬਣੇ ਜੇਲ੍ਹ ਜੇ ਸਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਮੁਤਾਬਕ ਨਹੀਂ ਚੱਲੇਗਾ ਤੇ ਜੇਲ੍ਹ ਜੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਡਰਦਾ ਜੇ ਕੋਈ ਨਿਡਾਰਿਆ ਤੇ ਕੇਵਲ ਸਰਦਾਰ ਸਿਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਕਹੋ ਨਾ ਵੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਮੰਨ ਲਓ ਬਾਦਲ ਦੁਆਰਾ ਸੁਖਬੀਰ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤਾਕਤ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਵੇ ਉਹ ਕਦੀ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਕੌਮ ਦੀ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ ਲੜ ਸਕਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ RSS ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਚੱਲਣਾ ਪੈਣਾ ਉਹ RSS ਜਿੰਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਧਾਰਮਿਕ ਅਸਥਾਨਾਂ ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਚਾਹੇ ਪਟਨਾ ਸਾਹਿਬ ਆ ਚਾਹੇ ਹਜ਼ੂਰ ਪੰਜਾਬ ਆ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਧਾਰਮਿਕ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ RSS ਦਾ ਔਰ ਸਾਡੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਹਿਲੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਉਣਾ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇਨਡਾਇਰੈਕਟ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ RSS ਦਾ ਕਬਜ਼ਾ ਇਹ ਇੱਕ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਆ ਜਿੱਥੋਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੇ ਲੜਾਈ ਲੜੀ ਹੈ ਇਸ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੋਂ ਜੇ ਇਹ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਮਜ਼ਬੂਤ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ ਤੇ ਸਾਡਾ ਅਸੀਂ ਲੜਾਈ ਲੜਨ 'ਚ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਸੋ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਸਟੈਪ ਆ ਵੀ ਅੱਜ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਦੀਆਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੌਜੂਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਾ ਕੇ ਇੱਕ ਸੁਹਿਰਦ ਲੀਡਰਾਂ ਦਾ ਸੁਹਿਰਦ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਮਿਲੇ ਤੇ ਕੌਮ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬੁਲੰਦ ਕਰਨ ਕੌਮ ਦੀ ਲੜਾਈ ਲੜਨ ਅੱਜ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਔਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਕੋਈ ਆਪਸ਼ਨ ਕੋਈ ਬਦਲਾਅ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਸਿਵਾਏ ਸਾਡਾ ਵੱਖਰਾ ਰਾਜ ਸਾਡਾ ਆਪਣਾ ਘਰ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲੇ ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕਦੀ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਾ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਹਕੂਮਤ ਵੱਲੋਂ ਕਦੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਵਧੀਕੀ ਹੋਣੀ ਆ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਬਾਂਹ ਖੜੀ ਕਰਕੇ ਦੱਸ ਦੇਵੇ ਕਹਿ ਦੇਵੇ ਵੀ ਇਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਮਿਲਿਆ ਜੇ ਨਸਲ ਕੁਸੀ ਹੋਈ ਆ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ ਨਿਰੰਕਾਰੀ ਇੱਥੇ ਸਿੰਘ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰਕੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦਾ 2 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਬਰੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਇੱਥੋਂ ਕੇਸ ਬਦਲ ਕੇ ਪਰ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਲਈ ਇਨਸਾਫ ਨਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਰਦਾਰ ਜਹੇਦਾਰ ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਹਵਾਰਾ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਕੇਸ 'ਚੋਂ ਹੁਣ ਬਰੀ ਹੋਇਆ 18 ਸਾਲ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਉਹ ਕੇਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਚਲਾਇਆ ਗਿਆ ਮਤਲਬ ਬਗੈਰ ਕੇਸ ਚਲਾਉਣ ਦੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੰਘ ਨੇ ਉਹ ਅੰਦਰ ਬੰਦੀ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਆ ਸੋ ਜੇ ਅਸੀਂ ਵਾਰਸ ਹਾਂ ਪਿਛਲਾ ਇਤਿਹਾਸ ਵੇਖੀਏ ਇੱਕ ਅਮੀਰ ਵਿਰਸਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅਸੀਂ ਜੰਮੇ ਰਾਜਿਆਂ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਾਂ ਕਦੀ ਵੀ ਗੁਲਾਮੀ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸਿੱਖ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਲਾਮਬੰਦ ਹੋਣਾ ਪੈਣਾ ਆ ਇਕੱਠੇ ਇੱਕ ਝੰਡੇ ਦੇ ਥੱਲੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਕਾਰਾਂ ਹਕੂਮਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਸ ਇੱਕ ਮਾਸ ਮੂਵਮੈਂਟ ਲੋਕ ਸ਼ਕਤੀ ਕੋਲੋਂ ਡਰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਲੋਕ ਸ਼ਕਤੀ ਲਈ ਇੱਕ ਝੰਡੇ ਦੇ ਥੱਲੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਈਏ ਸਰਦਾਰ ਸਿਮਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਾਨ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸਰਦਾਰ ਸਿਮਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਪਿਛਲੇ 40-45 ਸਾਲ ਤੋਂ ਕਦੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਸਮਝੌਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਕੋਈ ਕੰਪਰੋਮਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ 1999-90 'ਚ ਜਾਂ 1985 'ਚ ਜਦੋਂ ਬਰਨਾਲਾ ਸਰਕਾਰ ਬਣਦੀ ਆ ਉਦੋਂ ਬਕਾਇਦਾ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਔਫਰ ਹੋਈ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਠੋਕ ਕੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਕੌਮ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਲਾ ਦਿਓਗੇ ਸਵੇਰੇ ਜਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਲਾ ਦਿਓਗੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪਣਾ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 370 ਧਾਰਾ ਸ੍ਰੀ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਤੋੜੀ ਆ ਤੇ ਕੋਈ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਆਹ ਇੱਕ ਫਰਜ਼ੀ ਰਾਜ ਨੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬਣ ਗਿਆ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਰਾਜ ਬਣ ਗਿਆ
इन्हां दी लवागडोर जिहड़ी आ उह उपरली हकूमत दे हत्थ हुंदी आ। सानू अपनी आजादी दी लड़ाई दा प्लेटफार्म बनाउणा पैणा। अज बना लईए, कल बना लईए, छित्तर पैंदे रहिणे आ। ते अस उह जिस तरीके नाल सानू जलील कीता जांदा, जिस तरीके नाल छित्तर पै रहे ने, जे असी लामबंद नहीं होवांगे ते अगों आउण वाला समा बड़ा भयंकर आ। सो बेनती आ कि समें नूं पछाण के मान साहब की अगवाई दे विच आपां इकट्ठे होईए तां कि अपनी कौमी लड़ाई लड़ सकीए। धन्नवाद। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। ये सन सरदार उपकार सिंह जी संधु, कौमी जनरल सकत्तर श्रोमणी अकाली दल श्री अमृतसर साहब, जिन्हां ने बड़े विस्तार पूर्वक पंजाब दे हालातां बारे आप सब नूं जाणू करवाया है। ते हुण मैं बेनती करांगा श्रोमणी अकाली दल अमृतसर दे जिला मोगा दे प्रधान सरदार बलराज सिंह खालसा जी नूं कि उह स्टेज ते आउण ते अपने विचार संगतां नाल सांझे करन। जिला प्रधान मोगा श्रोमणी अकाली दल अमृतसर सरदार बलराज सिंह जी खालसा। छेवें पातशाह धरती ते श्रोमणी अकाली दल अमृतसर दी इस कॉन्फ्रेंस विच सज बैठियां मेरिया सत्कारयोग मातावां ते भैणां, माझे की सारी संगत, श्रोमणी अकाली दल अमृतसर दी जथेबंदी दे अहुदेदार साहिबान, सब तो पहला गुरु फतेह, वाहेगुरू जी का खालसा, वाहेगुरू जी की फतेह। संधु साहब ने आप जी नूं बेनती कीती है कि सरदार सिमरनजीत सिंह मान ते उसदे अकाली दल अमृतसर दी आपां सपोर्ट करिए। मैं आप जी दे ध्यान हित दसना चाहुंना कि इको एक अकाली दल अमृतसर है जिहड़ा 1947 तो बाद जिस नूं अकाल तख्त साहिब तो प्रवानित किया गया। बहुत सारे बंदियां ने आपदे नावां दे नाल नाम ला के अकाली दल चलाए हुए ने, पर कोई भी इहो जी जथेबंदी, उन्हां दा कोई वर्कर लीडर, वड्डे वड्डे बहुत ने जिहड़े रोज प्रैस कॉन्फ्रेंस करदे ने, उह दसदे ने कि किहड़े वेले अकाली दल बादल नूं जां किसे होर रविंदर नूं जां किसे नूं, टोड़ा साहब ने, चंदू माजरा ने, बथेरिया ने अकाली दल चलाए, दसदे ने वी किसे वी अकाली दल नूं अकाल तख्त साहिब तों प्रवानित किया गया होवे। पर जिहड़ा श्रोमणी अकाली दल अमृतसर है, यह ज्ञानी मनजीत सिंह उस वेले अकाल तख्त साहिब दे जथेदार सन, 1994 दी गल है, ते सरदार सिमरनजीत सिंह मान नूं इह ड्यूटी दित्ती गई सी कि तुसीं जिहड़ी खालसा पंथ दी असल गल है, खालसा राज वाली, उस दी अगवाई करो। इहदे विच बहुत सारे होर भी बंदे सन, कैप्टन अमरिंदर सिंह, होर ऐरा वगैरा, तलवंडी तोड़ा, सारे सीगे जिन्हां नूं रवायती कहा जांदा है। पर उह मौका प्रस्ती नूं वेखदे होए कोई श्रोमणी कमेटी दी प्रधानगी लई, कोई अकाली दल की प्रधानगी लई, कोई पंजाब की मुख्यमंत्री की कुर्सी लई हौली हौली खिसकदे खिसकदे चले गए। पर सरदार सिमरनजीत सिंह मान सिख कौम के वर्ल्ड लैवल के ऐसे लीडर ने जेड़े अडिग ते अडोल ने, जिन्हां ने खालसा पंथ के असली मिशन नूं अज तक अगे रखिया। तुसी वधाई दे पात्र हो कि 1984 दे विच संत जरनैल सिंह भिंडरांवालिआं नूं निजवादी ते जिहड़े कौम दे गदार ते दुश्मन सी, उन्हां ने गवर्नमेंट नाल रल के संतां नूं गवा लिया, कौम दा इक हीरा गवाच गया। उस तो थोड़े समय बाद सरदार सिमरनजीत सिंह मान नूं गवर्नमेंट फाहे टंगणा चाहुंदी सी बिना कसूर। पर तुसी वधाई दे पात्र हो, मेरा ख्याल हुण वी इह जिहड़ा एरिया इह तरन तारण सीट दा हिस्सा है, ते उस वेले भी सरदार सिमरनजीत सिंह मान नूं तुसी वोटां पा के मतलब कि कौम, ते अज सिमरनजीत सिंह मान तुहाडे विच बैठा है। सो मेरी इह बेनती है कि जिहड़ी लीडरशिप हुंदी है, किरदार जिवें अज तुसी बैठे हो ते इधर तुहाडे नाल इत्थे लीडरशिप बैठनी है, जिहड़ा लीडरशिप दा किरदार हुंदा है उहदी कार्यशैली की है, उह इतिहास बणदा है। जो कुछ भी अज दूजियां पार्टियां कर रही ने ते अकाली दल अमृतसर कर रहा, सब रिटन हो रहा है। आपां इतिहास नूं पढ़दे हां कि खालसा राज जिहड़ा उह गया ध्यान सिंह डोगरे दी जुंडली दी गदारियां दे करके। जिन्ना चिर इह दुनिया रहेगी, ध्यान सिंह वर्गियां दा नाम गदारां दे नाम विच ही रहेगा, कदे वी उह पॉजिटिव नां नहीं लिया जाएगा। सो अज भी जरूरी है
कि असी जिहड़े इस मौके पंजाब दी धरती ते जिउंदे आ विचर रहे आ, असी खालसा पंथ दी पंजाब दी पंथ दी पंजाबीयत दी हर एक गल दे मसले नूं संगत तक पहुंचाईए, संगत नूं सच्चाई दसीए वी होना की चाहीदा ते हो की रहा। सरदार सिमरनजीत सिंह मान तीसरी बार मैंबर पार्लीमेंट बने ने, जदों पहली बार वो पार्लीमेंट विच जांदे ने उन्हां नूं बोलण दा समां जिहड़ा एक तो डेढ़ मिनट का दिता गया ते जिहड़ा उस वेले दा उत्थे स्पीकर है उह सिमरनजीत सिंह मान नूं टोकदा है कहिंदा सिर्फ क्वेश्चन कर नो स्पीच। ते सिमरनजीत सिंह मान दा वेखो किन्ना एडवांस ते तेज दिमाग है, कहिंदा सर फिर क्वेश्चन यह है कि तुहाडा जिहड़ा ला मंत्री है वो इस गल ते चिंतित है भी बिहार तो ते झारखंड तो कोई जज सुप्रीम कोर्ट विच नहीं है, ते मेरी चिंता यह है कि साडी सिख कौम दे विचों भी कोई सुप्रीम कोर्ट विच जज नहीं। तुसी सारयां ने दो तीन दिन पहला जगबाणी दा जिहड़ा फस्ट पेज पढ़िया उहदे ते लिखिया गया कि सुप्रीम कोर्ट दी एक कमेटी है जिहड़ी जज सिलैक्ट करदी है, उन्होंने एक पंज मैंबरी पैनल हिंदुस्तान की गौरमेंट नूं भेजिया जिस दे विच दो सिख जज सन, उन्हां नूं नियुक्ति नहीं मिली, उन्हां नूं रिजेक्ट कर दिता गया। यह गल तुहानूं सिमरनजीत सिंह मान बड़े लंबे समय तो दसदा, पार्लीमेंट विच भी बोली, तुसीं यूट्यूब ते सरदार मान दे स्पीचेज नूं सुनो कि उह कह रहा है कि मेरी चिंता यह है कि साडी कौम दे टॉपरज नूं मारिया जा रहा है, साडे खिडारियों नूं मारिया जा रहा है, साडे कलाकारां नूं मारिया जा रहा है, साडी कौम की गल करन वाले जिहड़े खाड़कू सिंह ने उन्हां दे परिवारां नूं मारिया जा रहा है। यह गल सरदार सिमरनजीत सिंह मान ने पार्लीमेंट विच कही ते अज हिंदुस्तान की गौरमेंट का सिर शर्म नाल चुकिया है। अमेरिका भी कहिंदा है कि हिंदुस्तान की गौरमेंट सिखां नूं मार रही है। ट्रूडो जिहड़ा कनेडा का प्राइम मिनिस्टर है उसने भी कहा है, कोई उत्थे यह नहीं है कि वह अपने वांगू देसी सिस्टम है, बड़िया उन्हां कोले बरीक इंटैलीजेंसी ने, बरीक वह ताणा बाणा करते हैं, कपड़ छाण करते हैं, उन्होंने करके सारा कुछ दस्या। सो आपां नूं यह सारी गल समझनी चाहीदी है कि पंजाब की धरती ते जिहड़ी लीडरशिप अज साडी अगवाई करती है, असी चोण किस दी करनी है। एक अकाली दल का प्रधान इत्थे तुरिया फिरदा सुखबीर, वह पता नहीं की छकदे ने, वह कहिंदा है कि गुरु साहब श्री अकाल तख्त साहब का दरबार साहब का नींह पत्थर किसी अमरधारी सिंह को भी रखवा सकते सी। हुण तुसीं दसो जिहड़ा अमरधारी सिंह ने वह दसवें जामे गुरु गोबिंद सिंह जी महाराज आके तैयार करते हैं, तो अकाल तख्त साहब के दरबार साहब की सरजना बहुत पहला होंदी है। हुण उन्हां बंदिआं नूं असीं सारा कुछ दे बैठे हाँ, अकाली दल के प्रधान भी उह, श्रोमणी कमेटी के भी उह, जिन्ना साडे वड्डे बाबे जथेदार ने दमदमी टकसाल सने सारयां दे करदे धरते वह बंदे ने जिन्हां नूं दस गुरु साहिबान की हिस्टरी का भी नहीं पता, दसो की करांगे। सो यह बहुत जरूरी है, प्लैनिंग के तहत श्री गुरु ग्रंथ साहब जी की बेअदबी पंजाब की धरती से करवाई जा रही है। उसका मकसद की है कि जिहड़ी साडी आने वाली जनरेशन है, साडी नवी पीढ़ी है, उसनूं सिखिज्म नालों गुरु ग्रंथ साहब जी नालों तोड़िया जाए। राज करेगा देख टेक, देख टेक श्रोमणी अकाली दल अमृतसर, श्रोमणी अकाली दल अमृतसर, सरदार सिमरनजीत सिंह मान, सरदार सिमरनजीत सिंह मान, संत जरनैल सिंह खालसा पिंडरां वाले, संत जरनैल सिंह खालसा पिंडरां वाले, मान तेरी सोच ते, मान तेरी सोच ते, राज करेगा, राज करेगा, देख देख काल तख्त महान है, काल तख्त महान है, सिख पंथ दी शान है। सो सरदार सिमरनजीत सिंह मान साडे दरम्यान पहुंच चुके ने, उन्हां नूं इस माझे दी धरती ते पहुंचण ते जी आया आखदे आ, उस धरती ते जिथे सिख जम पैदा होया जिहदे नाल गुरु ग्रंथ साहिब दी दे नाल सानू सरदारी मिली है, दे नाल सानू सरदारी मिली है, ते उत्थे जानबुझ के करवाई जांदी है।
जिन्हां पंजाब दे विच डेराबाद प्रफुल्लित किया जा रहा है वह सारा सरकारां ते एजेंसियां दी देन है। सो सानू यह गल बहुत ही ध्यान ते शिद्दत दे नाल रखनी चाहीदी है कि साडी जिहड़ी लीडरशिप है वह होनी चाहीदी है इंटैलीजेंट, जिहड़ी समां आउण तों पहलां ही सरदार सिमरनजीत सिंह मान वांगू सानू हरेक गल तों पूरी तरह आगाह करवा देवे। सो हुण जिहड़ा अज समा चल रहा है पंजाब दे विच जिहड़ी सिख पंजाब दे विच जिहड़ी सिख सियासत है पंथक सियासत है वह बहुत खतरे विच है, क्योंकि जिन्होंने अकाली दल आपदे परिवार के नाम नाम चला लिया उन्होंने हुण पंजाब दे विच बुरा हाल है। मेरे कहने तो भाव बादल दलिए जिहड़े किसी वेले पंजाब दीआं तुसीं वड्डीआं जित्तां उन्हां नूं दित्तीआं अज उह दो तीन सीटां ते सिर्फ लुटक के रह गए ते हुण पंजाब दे विच यूथ विंग दे नकली इकट्ठ कर रहे ने। जिवें असीं तुहानूं इत्थे अज सद्दिआ बहुत सारे नौजवान आपदे तरीके दे नाल आए ने। कुछ दिन पहलां सुखबीर ने एक यूथ विंग दा इकट्ठ कीता ते कोने मोने मुंडिआं नूं पीलियां पग्गां बना के यह दसण दी कोशिश कीती कि साडे नाल यूथ विंग बहुत है, पर असीं उहनां नूं दस दईए कि तुसीं जिहड़े यूथ विंग दी गल करदे हो उह सारा पंजाब दी धरती तों तुहाडे कम्मां कारां करके दुखी होया बाहर नूं जा रहा है। जिहड़ा कुछ बचिआ खुसिआ उह नशे दी दलदल बचिआ खुसिआ उह नशे दी दलदल विच फस चुकिआ। सो इन्हां सारीआं गल्लां दे विच आपां नूं ख्याल करना चाहीदा है। 2015 दे विच गुरु साहिब दी बेअदबी हुंदी है ते पंजाब दे विच सरकार सी बादल दलियां दी, उन्होंने कोई भी किसी तरह का इंसाफ नहीं दिता। जिहड़ी आ दरबार साहब नूं चलाउंदी है श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी, उन्होंने सरसे वाले साहब की माफ़ी दे लई और बादल दल नूं बचाउण दे लई 90 लख रुपये के इश्तिहार अखबारों के विच दिते। कहन तो भाव तुहाडा जिहड़ा गुरु के प्यार वाला पैसा जिहड़ा तुसीं भेजदे हो उन्हां नूं सिर्फ आपदी राजनीति चलाउण लई वरतदे ने। सो इह सारियां गल्लां आपां नूं हुण वेखणियां चाहीदियां ने कि जे आपां कोई माड़ा वकील चुन लईए तां केस हर जांदे आ, जे माड़ा डॉक्टर चुन लईए शरीर हर जांदा है, जे माड़ा कोई जवाई भाई लभ लईए ते पूरा खानदान बड़ा लम्मा समा परेशान रहिंदा है। पर भरावो जे सारियां चीज़ां नूं पैदा करन वाले अपने माड़े होणगे लीडर ते फिर तुसीं किवें अपने ये सिस्टम चलेगा। हुण पंजाब दे विच भगवंत मान जी सरकार चला रहे ने, उन्होंने बहुत लंबे वादे किए कि असीं तुहाडे नाल ये करांगे वो करांगे, पर वो हैगे ने कमेडी कलाकार। इलैक्शन तो पहला भी उन्होंने बहुत तगड़ी कमेडी अपने विरोधियों के खिलाफ की ते हुण सरकार बनने तो बाद भी वो कमेडी करी जांदे आ। सो आपां नूं ये गल सोचनी चाहीदी है कि जिहड़ी खालसा पंथ के लीडर होंदे ने उन्हां दा दिमाग उन्हां दा जिहड़ा सिस्टम है बड़ा तेज ते पंथक सोच वाला होना चाहीदा है ते उन्हां दे खिलाफ जिहड़े बादल दलिए ने उन्हां कोल भी कोई मुद्दा नहीं रहा, वह कुलचिया छोलियां दी भगवंत मान दी शराब दी इहो जिहियां गल्लां करदे रहिंदे ने। सिमरनजीत सिंह मान ते उन्हां दी टीम इत्थे आई है। हुण मैं बेनती करांगा अवकार सिंह जी नूं कि वह अपना अगे स्टेज चलाउण। मैं बहुत धन्नवादी हाँ इन्हां दा ते संगत दा भी, जे कोई बोलदिआं गलती हो गई होवे भुल चुक लई खिमा। राजे पाप कमावे दे उल्टी वाड़ खेत को खाई। जो भगवंत मान दी सरकार है सिखां दे उत्ते किन्ना तशद्दद कर रही है। भाई अमृतपाल सिंह जी खालसा जो कि नौजवानां नूं नशे तों हटा करके ते अमृत छकारे ने बघीर कढ रहे ने, पर समय दी सरकार नूं इह गल चंगी नहीं लगी। दास नूं भी थोड़ा समा मिलिया कि उन्हां दे नाल जथे दे विच रह के सेवा निभाउण दा। जो जून महीना लंघिया है उस जून महीने दे विच दरबार साहब दर्शन करन दे लई जाईदा है ते उत्थों गिरफ्तारी कीती जांदी है दास दी। ओह इस करके कि मैं सोशल मीडिया दे उत्ते नौजवानां नूं संगतां नूं अपील करदा सी कि आओ आपां सरदार सिमरनजीत सिंह जी मान दा जो कि साथ दईए, भाई अमृतपाल सिंह जी दे हक दे विच आवाज बुलंद करिए। जिहड़े साडे बंदी सिंह ने ओह ज्यादा है,
साडे ही अपने भैन अपने दीआं लत्तां खिंच रहे आ। दास दी उतों गिरफ्तारी की जाती आ, इंटैलीजेंसी दफ्तर दे विच रखिया जांदा माल मंडी अमृतसर विखे। दास नूं इह आख्या जांदा है कि जिहड़े तुसीं काम करदे फिरदे आ काम चंगे नहीं, इस काम दे उत्ते रखिया कुछ नहीं। तुहानूं पता है कि अमृतपाल दा की होया ते तुहाडा की बनेगा। ते दास ने आख्या जाओ तो प्रेम जाओ सिर गली मेरी आओ, सिर धर तली गली मेरी आओ, ये गल तुसीं सानू ना सिखाओ। असीं इतिहास पढ़िया असीं जाणू आ कि साडे इतिहास दे विच भाई जय सिंह खलकट वर्गियां नूं उन्हां दे सामने बच्चे नूं शहीद कर दिता जांदा है, पुठियां करके खल लाई जांदी आ, बंद बंद साडा खत्तिया कट्टिया जांदा है, चरखड़ियां ते चाढ़िया जांदा है। तुसीं सानू की सिखाउणा है? सानू पता है असीं किहड़े राह तुरना है किहड़े नहीं। तुसीं इह दसो मैनूं लैके क्यों आए जे? कहिंदे तुसीं सोशल मीडिया दे उत्ते खालिस्तान दी गल क्यों करदे जे? हुण मैं बेनती करदा एक मुठ हो के सारे सरदार सिमरजीत सिंह मान दा साथ दईए ते इहनां नूं श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी विच जिहड़ा है उह बहुमत दे के जिताईए। इस वेले दी उत्थे प्रबंधक कमेटी नूं चलदा करिए। मैं बेनती करांगा सरदार हरपाल सिंह जी बलेयर जिहड़े श्रोमणी अकाली दल अमृतसर जिथे जनरल सकत्तर ते पीएसी मैंबर ने उत्थे ही माझा जोन की जिम्मेवारी इन्हां दे सिर ते मान साहब वल्लों अमृतसर तरन तारण गुरदासपुर तीन जिलों की और ये दिन रात जे मैं कहांगे 24 घंटे ही सेवा विच लगे रहिंदे ने। ते मैं हुण बेनती करांगा जी सरदार हरपाल सिंह जी बलेयर संगत दे रूबरू होणगे। इन्हां तों बाद जिन्हां दी असीं उड़ीक च बैठे सां हुण तक साडे पार्टी प्रधान सरदार सिमरजीत सिंह जी मान तुहाडे संगतां दे रूबरू होणगे। सिमरनजीत सिंह मान नूं सुणन वास्ते ते उन्हां दी पार्टी दीआं नीतियां नूं जाणू करन वास्ते इत्थे आए हो, पर जिहड़ी संधु साहब ने गल कही है कि सानू इत्थे जगह नहीं दित्ती। ये 1947 तो लैके साडे नाल वितकरा चल रहा है, पर साडियां सरकारां हुकूमतां ने यह गल समझ ली है, साडी नबज पछाण ली है कि इको ही कौम है जिहड़ी दिल्ली दी हुकूमत दे नाल टक्कर लैंदी है। ये कौम पैदा कितों हुई है ते इहनूं ताकत कितों मिलदी है? ते जदों 11वीं बार अबदाली आया ना हरिमंदर साहिब दे विच साडा इह बख्शिशां साडे गुरु ने सानूं दित्तियां है, पर दुख उस वेले हुंदा है इह कंडियां ते सेजां दी सौण वाली कौम, इह कुर्सियां ते शौहरतां दी भुखी नहीं। मैं नौजवान खलोते दसना चाहुंदा है साडियां भैणां बैठियां साडे बजुर्ग बैठे है, ना तां साडे गुरु ने कुर्सी दा लालच कीता है। बहादुर शाह नूं वजीरियां लैके बेछक दित्तियां कि छोटे साहिबजादियां दे कातल सानूं फड़ा दी, पर वह भी अपनी जबान तो फिर गया। ना ही तुहाडा इह कौम दा जरनैल कुर्सी दा ते शौहरत दा भुखा नहीं, यह तुहाडी कौम की विगड़ी हुई सवारन का जतन करता फिरदा है। जिद्दण दा इत्थे गेड़ा लगता है, भावे इत्थे पानी दे हड़ आए, भावे इत्थे महामारी आई, भावे करोना आया, गौरमेंट ने टेढ़े ढंग नाल कईआं नूं मार दिता ते कोई एमपी ते एमएलए नहीं बौड़िया। तुहाडा कौम का लीडर थां थां ते जाके पानी वेंदा फिरदा है, जिथे बन बन दे महापुरखां दा धन्नवाद करदा फिरदा है, कदी हाई कोर्ट दे विच रिट पाउंदा है, कदी सरपंचियां गवर्नमेंट टेढ़े ढंग नाल 6 महीने तो पहला ही खत्म कर दिंदियां है, फिर ये श्रोमणी अकाली दल अमृतसर हाई कोर्ट तो उन्हां नूं बहाल कराउंदी है। ते जिहड़े सरपंच अज गलियां नालियां टां खांदे आ उन्हां नूं इह नहीं पता कि सरपंचियां देण वाला कौन है। गवर्नमेंट ने तां खोलियां 6 महीने पहला, सरदार सिमरनजीत सिंह मान ने दोबारा हक लैके दिता है ते जिन्हें हक लैके दिता है इन्होंने 6 महीनों च तिजोरियां तो भर लेनियां है, पर
इस जरनैल का धन्नवाद चंद क सरपंचा ने किया संगरूर दे विच जिन्हां नूं पता है, नहीं तो पूरे पंजाब दे विच जय जयकार टोपियां वालियां दी हो रही है। कौन करता है, क्यों करता है, यह गिनी मिथी साजिश तहत तुहानू सिमरनजीत सिंह मान कौम का जरनैल अपनी जबान तो दसूगा इन्होंने कल अपनी अखी की वेख्या है जिहड़ा तुहाडे नाल बयान करना चाहते हैं। दुखांत इस गल का है कि बहु गिनती साडे लोग कोई बादलों की कोई कांग्रेस की कोई केजरीवाल की झोली च पै गया तो अपने भुल ही गया। अपना कौन जिन्हें तुहाडे वास्ते 40 साल 125 आईपीएस अफसर से 1984 दे विच ते 125 दे विचों इक्को दी जमीर जागी है जिन्हें अपनी कुर्सी नूं लत मारी है। जे शौहरत दी लोड़ हुंदी ते अज डीजीपी रिटायर होना ही उन्होंने। सो मैं तुहानूं दसना चाहुंदा है कि आपां तगड़े हो के जिस तरीके नाल अज इह साडे सत्कारयोग जनरल सकत्तर सरदार उपकार सिंह संधू जी दी मेहनत नूं बूर पै रहा है क्योंकि उन्होंने जिस दिन दे आए है लक बन के सेवा की है पार्टी दे विच ते सरदार सिमरनजीत सिंह मान ने भी मान सम्मान बहुत दिता है और उन्होंने अज इकट्ठ करके इस जिथों साडी पार्टी पैदा हुई है अकाल तख्त श्री अमृतसर साहब तो उथों तकड़ा करने वास्ते मुड बदा है। मैं उन्होंने दिल दियां गहराइयां चों धन्नवाद करदा है और सरदार शमशेर सिंह बराड़ साहब नू बहुत मुबारकबाद दिना है कि तुहानू मरन तो पहला एक समा मिलिया है। कोई बुढ़ा बुजुर्ग नौजवान आखिर सारिया ने जाना है पर मरन तो पहला तुहानू अकाल तख्त साहब तो पैदा हुई पार्टी श्रोमणी अकाली दल अमृतसर दे विच सेवा करन दा मौका मिलिया है। बहुत लोग सेवा करते हैं करनी चाहिदी है पर जिथों दिल्ली दी चीक निकलती है उत्थे साथ देना चाहिदा है। अज मैं शमशेर सिंह संधू नूं अपने दिल दे गहराइयां चों धन्नवाद करदा है और आस करदा है कि सरदार उपकार सिंह संधू दे मोढे नाल मोढा जोड़ के आउण वाले समें दे विच रात दिन इक करके अपने नौजवानां नूं इह दसणगे कि असीं वारस की दे आं कच्चियां गड़ियां दे ते बाबा बंदा सिंह बहादुर दे कलगियां वाले दे जिन्ने अपने पुत वार के कहा चार मूहे तक की हुआ जीवित कई हजार जिहड़े हजारां जींदे आ इह मेरी तर्जमानी करनगे ते अज मीर पी मीरी ते पीरी दी तर्जमानी छड्ड के छेवें पातशाह दी तर्जमानी छड्ड के ते दिल्ली दी दलाली करन लग गए। हुण इस दलालां नूं पछाणना किन्ने आ उहनां नूं गली गली दे विच रोकणा किन्ने आ की हुंदा है कि तुसीं वेखो कहिंदे वोटां बना लो चोणां आ गईआं ते मेरे कोल सरदार दलबीर सिंह जी बंडाला मास्टर सिंह जी मंडाला मास्टर जी बंडाले वाले सारे जिन्होंने गली गली जाके वोटां दे फार्म भरे है। मैं तुहानूं इह दसना चाहुंदा कि श्रोमणी कमेटी ने अपने रागियां ढाडियां कथावाचकां उन्हां लोकां दीआं ग्रंथियां दीआं ड्यूटियां ला कीतीआं है कि जाओ जाके फार्म भरो ते उन्हां दी जमीर नहीं जागी भी भाई तुसीं तां 96 लाख दे इश्तिहार दे के सरसे वाले नूं बगैर मंगिया माफी दे दित्ती तुसीं तां पछाकां भी पवा दित्तियां ते तुसीं साढ़े 328 रूप भी गलियां दे विच पता नहीं ओह कित्थे लब्भे ही नहीं सानू नूर महिले कोल आ सरसे वाले कोल पणहारे वाले कोल कित्थे गए कोई कौम नूं पता नहीं। सो मैं तुहानूं दसना चाहुंदा है कि 450 सरूप कनेडा दी बंदरगाह दे विच सुणिया कि मेरे पुत्र आ ਇਹ ਮੇਰੀ ਸੋਚ ਤੇ ਚੱਲਣਗੇ ਤੇ ਜੇ ਸਾਡੇ ਪਿਤਾ ਨੂੰ ਕੋਈ ਦਾੜੀ ਤੋਂ ਤੇ ਵਾਲਾਂ ਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਧੂ ਕੇ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟ ਦੇ ਫਿਰ ਕਿਰਪਾਨ ਕੱਢਣੀ ਜਾਇਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਝੱਗਾ ਚੁੱਕਿਆ ਢਿੱਡ ਨੰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਨੇ ਭਾਈ ਵੇਖੋ ਬਹੁਤ ਲੰਮਾ ਸਮਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਵਾਇਤੀ ਪਾਰਟੀਆਂ 'ਚ ਰਲ ਕੇ ਵੇਖ ਲਿਆ ਕੋਈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਸੁਧਰੇ ਨਹੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਦਿਨੋ ਦਿਨ ਬਿਹਤਰ ਹੁੰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਮਾਵਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਪੁੱਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਰਥੀ ਨੂੰ ਕੰਧਾ ਦੇਣਾ ਸੀ ਅੱਜ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਤੁਰ ਗਏ ਕਿਸੇ ਨੇ ਟੀਕਾ ਲਾ ਕੇ ਮੌਤ ਦੀ ਭੇਟ ਹੋ ਗਏ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਪੁੱਛੋ ਇਹ ਅੱਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਘਰ ਘਰ ਲੱਗਣੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਇਹ ਕਿੰਨੀ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਫੈਲ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਰੋਕਣ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਯਤਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜੇ ਯਤਨ ਕਰਦਾ ਤੇ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਸਾਡੀਆਂ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਅਮਕਾਲੀ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਲੇਵਾ ਸੰਗਤ ਹੈ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਆਓ ਇੱਕ ਮੰਚ ਤੇ ਹੋ ਕੇ ਮੀਰੀ ਤੇ ਪੀਰੀ ਦੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬ ਥੱਲੇ ਆਪਾਂ ਇਹ ਲੜਾਈ ਲੜੀਏ ਤੇ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਦੱਸੀਏ ਕਿ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਇਕੱਠਾ ਹੈ ਇਹ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਲੜਦਾ ਇਹ ਤੈਨੂੰ
जिहड़ा चने जरूर चबाऊगा क्योंकि टेढ़े ढंग नाल तूं साडे नौजवान शहीद करदे आ ते फिर कहिंदे एक्सीडेंट हो गया, कोरोना हो गया, कैंसर हो गया। सिमरनजीत सिंह मान नूं सारा पता इन्हां ने अपने ते हंडाया है कि तुसीं किन्नी क घिनौनी हरकत कर सकदे हो। मैं इत्थों दे नौजवानां नूं बेनती करदा है शमशेर सिंह बराड़ दा हर पिंड पिंड गली गली दे विच साथ दिओ ताकि इस तरह के डेली इकट्ठ करके श्रोमणी अकाली दल अमृतसर नूं मजबूत करिए ते आउण वालियां जिहड़ियां गुरधामां दीआं सेवावां तुसीं आप करो। गुरु की गोलक गरीब का मूंह बन जावे, जे गुरु की गोलक गरीब का मूंह बन गई फिर तुहाडे मैनेजर आईपीएस आईएएस एसएसपी डीसी तुहाडे सारे नौजवान होणगे, फिर तुहानूं लैणां दे विच लग के आटा दाल मंगना नहीं पैणा। फिर तुसीं महसूस करोगे कि असीं वाकई जे साडे गुरु ने सरदारी बख्शी है ते सरदार है, तां करके तुहाडा मैं सारिआं दा धन्नवाद करदा है। और खास तौर ते मैं एक बेनती करनी चाहुंदा है कि अज बड़ी पक्की नाल लखे सधाणे साडे वीर ने इत्थे पहुंचना सी जिहड़ा मां बोली पंजाबी दी गल करदा है, पर उहनां दा एक कन्वर गरेवाल कलाकार जिहड़ा नामवर कलाकार उहदी माता दा देहांत हो गया सी ते उहनूं अचानक उत्थे जाना पिया है, तुहाडे विच नहीं आ सकिया। जरूर जरूर तुहाडे दर्शन किते ना किते जरूर करनगे। इह पता नहीं किहड़े वेले चिट्ठी दरगाह चों आ जांदी, किन्ने तुर जाणा ते फिर सारे समय सामणे पैंदे आ। इस करके तुसीं उहनां दी अज स्पीच नहीं सुण सके ते मैं इत्थे सुखजीत सिंह जी सेरों, राजविंदर सिंह जी जिहड़ा कोहाला, बलजीत सिंह जी बाबा बकाला, अग्ञान सिंह जी महाल, रघबीर सिंह जी कक्कड़, दमनप्रीत सिंह जी कक्कड़, जुगराज सिंह जी युवराज सिंह जी महाल, प्रभदीप सिंह भिखीवंड, गुरजंट सिंह भिखीवंड, अज जिन्हां ने श्रोमणी अकाली दल सरदार महेंद्रपाल सिंह जी महिता जिहड़े पहलां भी पार्टी दे विच सेवा करदे उहनां दा भी बहुत बहुत धन्नवाद। सरदार हरबीर सिंह जी संधु, बलविंदर सिंह जी काला ते प्रधान जिहड़े साडे सुखविंदर सिंह जी, राजवीर सिंह जी ब्यास, बलजीत सिंह जी बुटर सिविया, गुरप्रीत सिंह जी, रविंदर सिंह जी महिता चौंग, अर्शदीप अर्शप्रीत सिंह जी, सिमरनजीत सिंह, सुखबीर सिंह जी, सुखदेव सिंह जी ते गुरबीर सिंह जी अटारी ते हरपाल सिंह जी, गुरदेव हरदेव सिंह जी ते सुखजीत सिंह जी, जगरूप सिंह राजाताल, बलविंदर सिंह नंबरदार, तेजबीर सिंह बहा, सुखविंदर सिंह, सुखप्रीत सिंह जी प्रीत नगर ते नाल दी नाल मैं अपने साडे इत्थे पिछे ही आ रहे साडे हरजीत सिंह जी मियांपुर तरनतारन जिले दे प्रधान हरजीत, साडे उहनां नाल जसबीर सिंह जी बचड़ा जिहड़ा माझा जोन दे इंचार्ज ने, जथेबंधक सकत्तर ने ਉਹ ਵੀ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਜਵਾ ਜਿਹੜੇ ਜਥੇ ਦਫ਼ਤਰ ਸਕੱਤਰ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਰਿਹਾ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ। ਤਲਵੀਰ ਮੁਹੰਮਦ ਜੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੋਂ ਸਹਾਰਨਪੁਰ ਤੋਂ ਆਏ ਨੇ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਧ ਚੜ ਕੇ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਕਾਲਾ ਅਫਗਾਨਾ ਜੀ ਸਾਡੇ ਸੁਖਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪ੍ਰਾਣੀ ਦੇ ਪੁਰਾਣੇ ਤੇ ਸੀਨੀਅਰ ਲੀਡਰ ਕਾਲੇ ਅਫਗਾਨੇ ਤੋਂ ਸੁਖਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪਹੁੰਚੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ। एक सरदार है साडे शमशेर सिंह जी पद्धरी जिहड़े इत्थों दे अमृतसर दे दफ्तर सकत्तर ने, उहनां दा बहुत बहुत धन्नवाद। नाल बबलू जी साडे ओह वी सोशल मीडिया, उपकार सिंह जी संधू ते पार्टी दा सारा चलाउंदे, उहनां दा वी बहुत बहुत धन्नवाद। मेरे नाल पचिंदर जी सिंह जी वी इत्थे बैठे ने साडे नाल, सारे इत्थों पार्टी दी लीडरशिप दे नाल साडे गदली पिंड तों पहलवान भुपिंदर सिंह जी जिहड़े जिंदे दे भरा ने ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜਿੰਦੇ ਦਾ ਨਾਂ ਤੇ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਸੁੱਖੇ ਦਾ ਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਕੇ ਭਰਾ ਭੁਪਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜੇ ਦਿਨ ਪਿੱਛੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਰਸੀ ਮੌਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਰਦਾਰ ਸਿਮਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਸਰਦਾਰ ਉਪਕਾਰ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਨੂੰ ਸਿਰਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਔਰ मैं बेनती करदा कि हुण आपां सरदार सिमरनजीत सिंह मान दी स्पीच तों पहला मैं उन्हां नूं बेनती करदा कि आपां आउण वाले तुहाडे नवें प्रधान, अज मैं एक बेनती करनी चाहुंदा इस तों पहला, इन्हां ने जिहड़ी जिम्मेवारी सामणी है उहनूं बल तुसीं देणा है ते कम इन्ना करना है। रात दिन तुहाडे वास्ते छोटियां छोटियां मुश्किलां जिन्हां दा करके सानू सरपंच उंगले ला के
ते ओ दिल्ली दे राय पा दिंदा है। असी दिल्ली दे राय नहीं पैना, असी इन्हां नूं दसना है ओ काम इत्थे तुहानूं सारा आए करा के देणगे, भावें ओ ठैणा थाने दा होवे, तहसील दा होवे, बिजली घर दा होवे, काम छोटे छोटे इन्हां दे वास्ते असी जमीर नहीं वेचनी। साडा कोई उत्थे हाई कोर्ट दे विच, सुप्रीम कोर्ट दे विच, साडा कोई कोर्ट दे सिविल कोर्ट दे, साडे जज ही नहीं हैगे सिखां दे, ते ओ किसे ने सुनिया नहीं। हुण जिद्दण दो सीनियर वकीलां नूं उहनां ने हाई कोर्ट विच नहीं लिया ते सुप्रीम कोर्ट ने गल कीती ते साडे लोग कहिंदे साडे नाल धक्का हो गया, ते जदों तुहाडा लीडर कहिंदा उदों नहीं सुणदे। हुण इहनां दी गल ते असर करियो कि जिहड़ी वी गल उहनां करनी है ਉਹ ਕਰਕੇ ਚੱਲ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਸੋਚ ਤੇ ਵਿਚਾਰ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਿੱਟੇ ਕੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨਿਕਲਦੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਚ। ਮੈਂ ਸਤਿਕਾਰ ਸਹਿਤ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਕੌਮੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਰਦਾਰ ਸਿਮਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਣ ਕੇ ਸੰਗਤਾਂ ਨਾਲ ਰੂਬਰੂ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰੋ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਨਿਮਰਤਾ ਸਹਿਤ ਆਪ ਨੂੰ ਫਤਿਹ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਕਿਉਂ ਕਰਕੇ 1999 ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਕੇ ਫਾਂਸੀ ਦੇ ਫੰਦੇ ਤੋਂ ਛੁਡਾਇਆ ਸੀ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਰੱਜ ਕੇ ਵੋਟ ਨਾ ਪਾਉਂਦੇ ਤਾਂ ਅੱਜ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੋਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਇੰਨੇ ਚਿਰ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਸ਼ਨ ਫੇਰ ਕਰਨ ਆਏ ਹਾਂ। ਇਹਦਾ ਮਕਸਦ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਤਕੜਾ ਕਰਨਾ, ਪਿੰਡ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪਟਵਾਰ ਸਰਕਲ ਤੱਕ, ਥਾਣੇ ਦੀ ਹਦੂਦ ਤੱਕ, ਤਹਿਸੀਲ ਤੱਕ ਤੇ ਸਬ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਤੱਕ। ਸਰਦਾਰ ਉਪਕਾਰ ਸਿੰਘ ਸੰਧੂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਜਥੇਦਾਰ ਸ਼ਮਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ ਉਹ ਦਿੱਤੇ ਹੈ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਪੂਰੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨਗੇ, ਜਿਵੇਂ ਨੌਕਰ ਕਰਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਬਾਪ ਕਰਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਮਾਂ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਹਰੇਕ ਪਿੰਡ ਦੇ 7 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਹਰੇਕ ਵਿਹੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਣੇ ਮੈਂਬਰ ਬਣਾਉਣੇ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਤਕੜਾ ਕਰ ਸਕਣ। ਅੱਜ ਦੇਖੋ ਕਿ ਸਾਡੀ ਸੰਗਤ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਬਿਠਾਇਆ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਬਾਹਰ, ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਵੜਨ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਅਣਖ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਜਿੱਥੇ ਸਿੱਖ ਆਪਣਾ ਪਾਠ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਸਿੱਖ ਆਪਣਾ ਹਰੇਕ ਸਮਾਜਿਕ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਸਿਆਸੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਇਸ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਪਾਬੰਦੀ ਲਾਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਬਾਦਲਾਂ ਨੇ ਅਤੇ ਬੀਜੇਪੀ ਉਸ ਨੇ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੇ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਧਾਰਮਿਕ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਖਲ ਅੰਦਾਜ਼ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਬੈਠਣਾ ਉੱਠਣਾ ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਰਾਉਣ ਨੂੰ ਆਗਿਆ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। SCPC ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆਉਣਗੇ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪਰਿਸ਼ਦ ਦੇ ਆਉਣਗੇ, ਪੰਚਾਇਤਾਂ ਦੇ ਆਉਣਗੇ,
एससीपीसी दे आउणगे, असेंबली दे आउणगे, पार्लियामेंट दे आउणगे। ये सारे इलेक्शन जितण दे लई, मेंबर पार्टी दे बनाउण दे लई ये जिम्मेवारी सरदार उपकार सिंह संधू ने सरदार शमशेर सिंह बराड़ नूं जिन्हां नूं तुसीं अज जथेदार इत्थे मन्ने इन्हां नूं दित्ती है। ते मैं आस करदा हां कि इन्हां दे नाल मिल वरतन दे के हरेक वेड़े हरेक गली दे विच अपने मैंबर हो जाण। बीबियां खास करके जिहड़े ऐतकी इलैक्शन हो रही है उहदे विच साफ लिखिया होया है कि जिहड़े सिख ने दाढ़ी खुतरी होवे ओह वोट नहीं पा सकूगा, क्यों करके उहनूं सिख नहीं समझिया जाऊगा। इस करके मैं सारिआं नूं बेनती करदा कि इलैक्शन आउण तों पहलां भाई अपनियां दाढ़ियां सांभो, ਇਹ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੀ ਦਾੜੀ ਕੇਸ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪੋਲਿੰਗ ਬੂਥ। ਸੋ ਮੇਰਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੇ ਦਾੜੀ ਕੇਸ ਪੂਰੀ ਰੱਖਣੀ ਹੈ। ਇਹ ਮਾਝੇ ਦੀ ਧਰਤੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੀ ਧਰਤੀ ਹੈ, ਚੱਪਾ ਚੱਪਾ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਨ आए ने प्रचार किते है। और मजेला ने 12 दिया 12 मिसलां बनाई है। सो सानू तुहाडे वल देख के फकर भी आउंदा है, पर जदों असी देखते हैं कि असी अपने असूलां तो गिर गए हैं तो फिर सानू वर्गियां नूं निराशता भी आउंदी है। कल ही मैं बड़े पिंडां दा दौरा कीता सीगा और एक पिंड दे विच मैं गया, उत्थे पिंड नरली सी, नरली बॉर्डर दे उत्ते नारली, ते स्कूल नूं छुट्टी होई सीगी, सारे बच्चे बच्चों विचों सिर्फ एक सिख दा बच्चा नजर आया जिदे जूड़ा रख्या होया सी, बाकी सारे मोने सी। फिर मैं किसे घर चलिया गया, उसे पिंड उत्थे मैं पुछिया कि तुहाडे बच्चे सारे मोने हो गए है, की गल है। मैं क्या इत्थे पंडित तो होने है, वो कहते हां जी पंडित तो साडे पिंड हैगा है। मैं क्या फिर जदों अपने बच्चों का मुंदन करते हो पंडित नूं तां बुलाउंदे होंगे, क्यों करके प्रकाश सिंह बादल भी अग बाल के पंडितां तों अपनी रीत करवाउंदा सी, टूने करवाउंदा सी। सो साध संगत जी आपां दलेर बंदे हैं, असी सिख कौम दे लीडर हैं, ते जे आपां लीडर हैं ते जे आपां अपने मजहब तों खिसक गए तां फिर की होऊगा। इक पासे पाकिस्तान है, दूजे पासे हिंदुस्तान है, फिर डर तो यही है कि जां असीं आउण वाले समें दे विच मुसलमान बन जांगे जां हिंदू धर्म अपना लवांगे। आपां ने बहुत भारी कुर्बानियां कीतियां, दूर नहीं जाना, जनरल शबेक सिंह दा पिंड है, किड्डी दलेरी इस जरनैल ने कीती, इसने जनरल जगजीत सिंह अरोड़े दे नाल रल के बंगलादेश नूं आजाद करा, फिर उस तों बाद
संत जरनैल सिंह भिंडरां वालियां दे नाल ए आ के मिल गए कि मैं सेवा करनी है। ते साध संगत जी जिहड़ी 5-6 जून 1984 दे विच दुनिया दियां 3 फौजां बरतानिया दी, रूस दी, इंडिया दी 3 फौजां ने दरबार साहब दे उत्ते हमले कीते। टैंकां तोपां स्पैशल फोर्सिस दे नाल हैलीकॉप्टरां दे नाल पर इह जोधियां ने संत जरनैल सिंह ने शुभेग सिंह जनरल साहब ने होरां ने 72 घंटे दुनिया दियां मन्नियां होईयां 3 फौजां नूं दरबार साहब दे विच नहीं वड़न दित्ता। ते जनरल शुभेग सिंह भी संतां दे नाल शहीद होए। एक मुसलमान लिखारी है लाहौर दा, ਉਹ ਲਿਖਦਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ, ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਸੀ ਨਾਜ਼ੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਰਨੈਲ ਨਾਜ਼ੀ ਦੀ ਚੀ ਚੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਚੀਰ ਆ ਜਾਂਦਾ, 2 ਤੁਬਕੇ ਡਿੱਗ ਪੈਂਦੇ। ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਕਿ ਸਾਡੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਲੜੀਆਂ, ਪਰ ਸਾਡੀ ਫੌਜਾਂ ਨੇ बगैर कोई कुर्बानी तो अपने हथियार थले सिट के जनरल जगजीत सिंह दे अगे हथ खड़े करते। पर वह मुसलमान पाकिस्तानी जरनैल कहिंदा कहिंदा फिर चलो जे तुसी हथ नहीं खड़ा कीता कीता जी चलो तुहाडा नाम ही विच आऊगा कि तुहाडियां मंडियां दे विच वी इही काम चल रहा है। असीं जे MP बणांदे आ पहलां तुसीं मैनूं बणाया सी हुण बणाया, असीं तुहाडे सेवादार हैं, असीं तुहाडियां वोटां बणाउणियां। जिहड़े वीर ते बीबियां वोटां बणाउंदे आ ਉਹ ਪਟਵਾਰੀ ਕੋਲੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੈ, ਕਾਨੂੰਗੋ ਕੋਲੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੈ, ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਕੋਲੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੈ, SDM ਕੋਲੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੈ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਵੋਟ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਉਸੇ ਕਾਗਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪੜ ਲਓਗੇ ਉੱਥੇ ਪਟਵਾਰੀ ਕਾਨੂੰਗੋ ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਦੇ ਦਸਤਖਤ ਕਰਾਉਣੇ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹ ਵੋਟ ਤੁਹਾਡੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਮੰਨ ਗਏ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਬੰਦਾ ਜਾਂ ਬੀਬੀ ਵੋਟ ਪਾ ਸਕਣਗੇ SCPC ਦੇ। ਸੋ ਇਹ ਜ਼ਰੂਰ ਕਿਰਪਾ ਕਰਿਓ ਰਸੀਦ ਪਟਵਾਰੀ ਕਾਨੂੰਗੋ ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਤੋਂ ਲੈਣੀ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਵੋਟ ਬਣਾਓਗੇ। ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਗੰਭੀਰ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਦੋਂ 1999 ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਰਿਹਾ ਕਰਾਇਆ ਸੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਫਿਰਿਆ। ਉਦੋਂ ਪੁਲਿਸ ਤੇ ਫੌਜ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਗੋਲੀ ਨਾਲ ਮਾਰ ਦਿੰਦੀ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਤੱਕ ਗਏ, ਇਨਕੁਆਇਰੀਆਂ ਕਰਵਾਈਆਂ। ਉਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਬਹੁਤ ਮਾਰਤੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਨੇ। ਪਰ ਕਈ ਪੁਲਿਸ ਅਫਸਰ ਉਦੋਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਰ ਗਏ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਮਰੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਅਜੇ ਵੀ ਭੁਗਤ ਰਹੇ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਇਹ ਤਾਂ ਹਾਲਾਤ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਮਾਰੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਮੋਦੀ BJP RSS ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਅਫਸਰ ਨੇ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰ ਨੇ
रॉ जिहड़ी खुफिया एजेंसी बाहर दे मुल्कां दी खुफिया सलाह लैंदी है, आईबी जिहड़ी हिंदुस्तान दे विच साडियां रिपोर्टां दिल्ली नूं भेजदी है, ते मिलिट्री दी सीआईडी, इन्हां ने हुण नवां कम कीता। कैनेडा दे प्राइम मिनिस्टर ने जस्टिन ट्रूडो ने पोल खोलते अपनी पार्लियामेंट कैनेडा दे विच कह के कि हिंदुस्तान दीआं खुफिया एजेंसियां ने साडे सिख किरनड दे शहरी गोली नाल मरवा दिते है। एक निज्जर साहब नूं मरवाता है, एक रिपू दमन सिंह मलिक नूं मरवाता है, एक सुखदूल सिंह विनीपेग कैनेडा दे विच मारता है, एक अवतार सिंह खंडा बरतानिया दे विच मारता है, पाकिस्तान दे विच परमजीत सिंह पंजवाड़ मरवाता है, ते इत्थे हिंदुस्तान दे विच साडे पार्टी दे मैंबर दीप सिंह सिद्धू नूं हरियाणे दे विच मरवाता है, ते भाई मूसेवाल नूं मानसा दे विच मरवाता है। सो इह सारा दौर हुण साडा इंडिया अपने बच्चियां नूं अपनी संतान नूं बाहर दे मुल्कां दे विच वी मरवाउणा शुरू करता है। पर कैनेडा ने कहा कि असीं इह कतलां दे अखीर तक जावांगे, और अमरीकनां ने सारे अपने जिन्ने भी नागरिक ने अमरीका दे उन्हां नूं लिखती तौर दे उत्ते पंजाबी गुरमुखी दे विच लिख के भेजता है उन्हां दे व्हाट्सएप दे उत्ते कि जे तुहानूं कोई भी मिल जे बंदा जिहड़ा माड़ी अख दे नाल किसी सिख वल वेख रहा है ते साडी जस्टिस डिपार्टमेंट ते जिहड़ी साडी पुलिस है FBI उन्हां दे टेलीफोन दे नंबर दित्ते है, एकदम साडे कोले रिपोर्ट पहुंचनी चाहीदी है। ये जिहड़े सिख कतल कीते है बाहर इहदे नाल जिहड़ी इंडिया दी ताकत है ये बहुत घट गई है, तो तुसी अपने आप नूं कदे भी माड़ा नहीं समझना। हुण देखो अपनी मूंजी भी आई है, बासमती भी आई है, चलो भा ठीक चल रहे है, असी जोर लाउंदे रहे हैं, सेंटर नूं मोदी नूं कहिंदे हैं कि भाई साडी माली हालत बहुत खराब है, साडे जिमीदारां दी, साडे खेत मजदूरां दी, इह बेहतर तां ही हो सकदी है खोल दित्ता जावे। साडे 46 लाख नौजवान बेरोजगार हैं, जे बॉर्डर खुलदा है साडा किता ट्रांसपोर्ट भी है, असी बाहर दे मुल्कां दे विच अपनियां जिनसां भेज सकदे हैं। हुण पाकिस्तान तो सिखां नूं कढ़ता, पर तुहानूं पता है ਉਹ ਸਾਡੀ ਇੰਨੀ ਉਪਜਾਊ ਧਰਤੀ ਸੀ, ਅੱਜ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਣਕ ਦੀ ਟੋਟ ਹੈ, ਰੂਸ ਤੋਂ ਕੋ ਕਣਕ ਮੰਗਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਵੱਟ ਨਾਲ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਭੇਜ ਸਕਦੇ।
जे 5000 रुपया अज साडी बासमती दा मुल है, जे साडे ट्रक पाकिस्तान नूं टप के ईरान चले जाण ते उत्थे 12000 रुपया क्विंटल यही जिनस बिकूगी, क्यों नहीं खोलते साडे दी बॉर्डर, सानू दबा के रखना चाहते है। जिवें एक कमेटी है गुरुद्वारे की, सानू अंदर नहीं बैठन दिता, एहो जिही यह हिंदुत्ववादी सरकार है, यह नहीं चाहती असी फलदे दिखीए, साडी बेरोजगारी खत्म होवे, असी अपनी कमाई दे मालक बनीए और वधिया रहीए। सो सत्कारयोग साध संगत जी, ये सारियां चीजां सोचनियां पैणगियां। हुण सारे SCPC दे इलैक्शन आ रहे हैं, ब्लॉक दे आ रहे हैं, जिला परिषद दे आ रहे हैं, असैंबली दे आने हैं, ब्लॉकां दे आ रहे हैं, पार्लियामेंट दे इलैक्शन 6 महीने तो पहला आ जाने हैं। सो मेरा मतलब है सरदार शमशेर सिंह ते तुहानूं मैं जिम्मेवारी दिंदा कि तुसी सारे वेड़ियां दे विच, सारे महल्लियां दे विच अपनियां वोटां बनाओगे ते पार्टी नूं तकड़े करोगे, जिहदे नाल जिहड़ियां मैं गल्लां कीतियां ओह असी तुहाडी वोट दे नाल लागू करा सकीए। इन्हां शब्दां दे नाल मैं तुहाडा बहुत ऋणी है, जिहड़ा कम कार छड्ड के तुसीं इत्थे आए हो, तुहाडे जिहड़े झोने दी रिपोर्ट है कि 200-200 रुपया क्विंटल ये ठेकेदार ते आड़तीए ते अफसर मंगदे है, ये भी अज सरकार दे कोले पहुंच जाऊगी ते DC-ਆਂ ਨੂੰ खिचया जाऊगा। सो सानू हरेक चीज दस दिया करो, तुसीं नहीं सी दसी, ये असी तुहानूं दस्सिया, साडा फर्ज भी है कि तुहानूं दसीए, साडा फर्ज भी है कि तुसी जिहड़ी भी तकलीफ होवे साडे ध्यान दे विच लियाओ, क्यों करके तुसी सानूं चुन के पार्लीमेंट दे विच भेजिया। पार्लीमेंट दा मैंबर तुहाडा वकील भी हुंदा, तुहाडा मुंशी भी हुंदा, तुहाडा सीरी भी हुंदा, सारे काम MP करदा है। सो मूंह ना ढकिया करो, चीज दस दिया करो। इन्हां शब्दां दे नाल आप दा बहुत ऋणी हुंदा होया, अग्गे मंगदा है, फतेह अर्ज करदा है। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।